भाइयों, आज मैं देखो आपके सामने लेके आया हूँ। ये अजवाइन है और ये काली मिर्च है, ये अदरक है, ये देखिए, ये तुलसी है और ये गुड़ है। जिन भाइयों को सर्दी खांसी हो जाती है, अस्थमा हो जाता है, उनके लिए भी बता रहा हूँ। अस्थमा वालों के लिए, जिनके पेट में गैस बनी रहती है, जिनको पूरे शरीर में ठंड जैसी लगी रहती है, ठंडक जैसी महसूस होती है, उनके लिए बता रहा हूँ मैं। आपको क्या करना है, ये देखिए, ये सारी बीमारियाँ ठीक करने के लिए आपको 3 गिलास पानी लेना है और 3 गिलास पानी लेंगे, उसमें 4-5 काली मिर्च डालें। ये देखिए, 4-5 काली मिर्च डालें उसमें, और उसमें आधा चम्मच ये अजवाइन डालें 3 गिलास पानी में, और करीब ये 10 ग्राम के लगभग गुड़ डालें उसमें, 10 ग्राम गुड़ डालें, और 5 ग्राम उसमें अदरक डालें, और इतने से देखो 8-10 पत्ते तुलसी के डालें। जब फिर उसे धीमी आंच पे उबालें, धीमी आंच पे उबाल के जब वो 1 गिलास रह जाए तो उसको चाय की तरह से थोड़ा गुनगुना शिप शिप करके पिएं। धीरे धीरे आप पिएंगे, आप जैसी पिएंगे तो आपका गला इससे खुलने लगेगा, आपकी सर्दी में पूरी तरह से आराम मिलना शुरू हो जाएगा। आपको श्वास की प्रॉब्लम है तो श्वास भी इससे ठीक होने लगेगी। आपकी पेट की समस्या, पेट में गैस बनी रहती है, तो इससे पेट की समस्या भी ठीक होगी। और जो अपच हो रही है, अपच को भी ये ठीक करता है। बहुत रामबाण है ये काढ़ा, अपच कैसी भी हो, अपच को भी पूरी तरह से ठीक करेगा। और आपको पेट साफ नहीं होता है तो इससे आप सुबह शाम सिप सिप करके पिएंगे गुनगुना, तो आपका पाचन शक्ति भी बढ़ेगी इससे, और इससे पेट साफ होना भी शुरू हो जाएगा। और आपके शरीर में दर्द है, कहीं भी दर्द हो रहा है, आप इसे लगातार कुछ दिन लेंगे तो आप देखेंगे आपके शरीर के दर्द भी धीरे धीरे इससे ठीक होने लगेंगे। भाइयों, सर्दी खांसी कितनी पुरानी हो, कितनी भी जकड़ी हुई हो, इससे पूरी ठीक हो जाती है। भाइयों, लेना है, इसमें 3 गिलास पानी है और उबल के नहीं है। जब 1 गिलास से थोड़ा सा कम रह जाए तो उसे गुनगुना पीना है, सिप सिप करके पीना है, एक साथ नहीं पीना है, सिप सिप करके पीना है। और सुबह खाली पेट पीना है भाइयों इसको, और इसी तरह से शाम को इसको खाली पेट पीना है। आप इसको 3 दिन में तो आपकी सर्दी चली जाएगी, और गैस की समस्या है, आपको 5 दिन में आपको गैस की समस्या चली जाएगी। अस्थमा में भाइयों इसको कम से कम 15 दिन आपको लेना पड़ेगा। 15 दिन लेंगे तो आपके अस्थमा में पूरा आराम होने लगेगा। अस्थमा के लिए बहुत अच्छा है अजवाइन, काली मिर्च, अदरक, गुड़, और ये देखो ये तुलसी कोई भी हो, रामा तुलसी हो, श्यामा तुलसी हो, कोई भी तुलसी हो, आप इसको पानी में डालेंगे काढ़े के साथ में तो ये बहुत अच्छा काम करती है। अकेली तुलसी बहुत सारे रोगों पे काम करती है। भाइयों, सर्दी खांसी बुखार को ठीक करने, इससे कैसा बुखार पड़ा रहता है, बुखार भी ठीक हो जाएगा आपका। भाइयों, मेरे YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए।